कि मेरे खातर तू जान भी दे दे, या बात तो जमा सच है। बस जिसा है उसा रही है। अरे बड़े भाई तू घना गच है कि तेरे होते हुए मैंने किसी बात का डर नहीं। तेरे आगे सब कुछ फिक्का, किसे का जिक्र नहीं। बस तेरी डांट का हुआ असर और किसी चीज का असर नहीं। अरे बस तू मेरी गैला हमेशा रही है, मने देश की फिक्र नहीं। तेरे खातर मैं बंदे छेद दूं।